गुड मॉर्निंग दोस्तों। माय नेम इज़ निकेश शर्मा। वेलकम टू माय ब्लॉग। चलते हैं बाहर का मौसम देखते हैं कैसा है। ये है मेरी भांजी है जो देख कर हंस रही थी मेरे को, जिसको मेरे पे हंसी आ गई। चलो देखते हैं बाहर का मौसम कितना शानदार है। आज थोड़ा लेट हो गया उठने में, कोई ना, कल से टाइम पे आएगा वीडियो। ये देखें मौसम कितना शानदार है बाहर का। ये हमारे पीछे का व्यू है। खेत कितने हरे भरे हैं, या मौसम बादल कितने बने हैं। लगता है आज बारिश आने का चांस है। मौसम बड़े हरे भरे हैं, लगता कोई आया है। ये हमारी भांजी थी, वो गैस वाला आया लगता है। वो मम्मी बोल रही है गैस लेने के लिए। गैस रात में ख़त्म हो गया था, इसीलिए दीदी बाहर ही खाना बना रही है चूल्हे पे। मौसम लाजवाब है। लेकिन ये देखिए हमारे आगे मम्मी ने, इसको क्या बोलते हैं आप, भुट्टा, मक्का मक्का लगा रखी मम्मी ने, जो उसको देख रही है। कहीं आंधी आंधी आया था कल परसों में, पूरा गिर गया है। वही मम्मी देख रही है, जो गिरा हुआ है उसको उठा रही है। ये मौसम शानदार है आज का। ये हमारे आगे का व्यू है। आगे जाके सड़क है। अभी थोड़ा मक्का उक्का लगा हुआ है। अभी पुराना घर है, न्यू बनने वाला है, जल्द न्यू घर बनेगा। उसके बाद आगे का ब्लॉग देखना, मस्त मस्त लगेगा आपको। ये देखिए इसको, ये कौन सा फूल है, इसको हमारी तरफ लक्ष्मण बूटी बोलते हैं। ये अड़हुल का फूल हो गया। हमारा बाल थोड़ा बिगड़ जाता है थोड़ा। ये क्या है बताओ दोस्तों। इसको भिंडी बोलते हैं। सब्ज़ी भी लगा हुआ है, मम्मी लगाती रहती है सब्ज़ी। ये भिंडी है। मौसम शानदार हो रखा है आज सुबह में थोड़ा लेट उठा था आज मैं। ये देखिए ये जुगाड़ू है। ये कोई भी खोल लेता हाथ से आके गेट को, लेकिन मेरे से आज नहीं खुल रहा है क्योंकि वीडियो भी बन रहा है साथ में। एक हाथ से खुल नहीं रहा है ये, मम्मी को बुलाना पड़ रहा है। ये मेरे से खुल ही नहीं रहा है, कितना भी कोशिश कर रहा हूँ खुल ही नहीं रहा है मेरे से ये। ऐसे तो मैं एक हाथ से खोल लेता हूँ, लेकिन आज खुल ही नहीं रहा है। ये मम्मी खोल दी गेट। ये हमारा घर है छोटा सा, जो भी बना है। ये हमारा बेडरूम है, यहीं पे रहता हूँ मैं।